अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं तो भाई अजमल शाह तो देखते पहने अजमल टीवी हासिलपुर। आज जनाब भाई से दो बच्चे वाली बकरी लेके आए माशाल्लाह, बड़ी कमाल दी माशाल्लाह बकरी, बड़ी कमाल दी बकरी और कीमत अपनी जनाब बिल्कुल ही मुनासिब हो सी। हकीकत है बहुत ही कमाल का जानवर है। दो बच्चे इस तरह जनाब, एक नार और एक माशाल्लाह मादी है। बच्चे भी बड़े कमाल दे। पहले नंबर जनाब बकरी दी माशाल्लाह क्वालिटी चेक करो मेरा भाई, फुल साइज काद लंबाई कलर क्वालिटी तकरीबन हर पॉइंट है माशाल्लाह अच्छी है जनाब। अजमल गोट फार्म हासिलपुर से इस टाइम मौजूद खलोती है। कोई भाई आदे तसली ना चेक करके भी खरीद सकता। बाकी कार को आल पाकिस्तान जो शहर चाक सो जनाब कार को करा दे सो। बाकी बकरी दे माशाल्लाह दूध इतना है कि जनाब थोड़ा सोच भी नहीं काम करती माशाल्लाह। 2.5-3 किलो दूध देने वाली माशाल्लाह बकरी है। पहला नंबर जनाब कलर माशाल्लाह चेक करो, बड़ा ही प्यारा कलर है माशाल्लाह, बड़ा ही प्यारा कलर, लंबाई चंगी, जिसामत माशाल्लाह बड़ी प्यारी। और दूध हकीकत जितना बकरी का लेना सारा दिन बच्चे दूध पींदे रहे ना, यकीन माना बकरी का दूध नहीं मुकदा। अगर 4 बच्चे भी बकरी देवे तो बच्चे बकरी जनाब पालसी बड़ा चंगा हवाना। बैक साइड भी चेक करा देने भाइयों नू, ए फ्रंट ए बैक है जी माशाल्लाह, बड़ा प्यारे हवाने जे माशाल्लाह, बड़ा प्यारा हवाना चंगा दूध माशाल्लाह। ये चेक कर लो मेरा भाई, बाकी मुँह पट के चेक करा देने जनाब। चिट्टी अख च नकौड़ा जालर माशाल्लाह बड़ी प्यारी जनाब, चेक कर सकते हैं बिल्कुल चिट्टी अख जालर चंगी कानवी लंबे और चौड़े और खूबसूरत कलर है माशाल्लाह। वाइट मक्खी जिन्नी जनाब। ये दुआ सुआ इस टाइम जनाब सुई खलोती है, दूसरा सुआ माशाल्लाह। तो बाकी बकरी की जिसामत कलर क्वालिटी जनाब तुम तसली ना चेक कर लो। बाकी बच्चे चेक करा देने हैं जी। पहले नंबर वाला माशाल्लाह जनाब टैगर बच्चा है जनाब माशाल्लाह बकरा। हकीकत है ब्रीडर पालो ब्रीडर बनसी इंशाल्लाह बड़ा ही कमाल था। डबल फ्रेम का बच्चा है जनाब, बकरी दे दो चक्का इस वास्ते जनाब बच्चे की जिसामत माशाल्लाह बड़ी प्यारी है और डबल हड्डी से तैयार है। ये वाला बकरा जी, ये वाली मादी है जनाब, एक नार और एक माशाल्लाह मादी, 2 बच्चे ते बिल्कुल माशाल्लाह एक्टिव सेहतमंद बच्चे ने माशाल्लाह। बाकी बकरी दूध पिवा के चेक करा देने। ये जनाब दूध पी रहे सारा दिन बच्चे जनाब, दूध पीते रहे बकरी दले दूध नहीं मुकदा माशाल्लाह, जितना बकरी दले दूध दे माशाल्लाह। बाकी बकरी छाड़ दे भाई, पिछाड़ जा। ये जनाब बच्चों बकरी दूध पिवा रही है माशाल्लाह, बड़ी प्यारी बकरी। रेट जनाब मंगते रहे तो दस फाइनल जनाब 95,000 की लग जैसी 95,000 की। थोड़ी बात ही प्यार मोहब्बत जनाब हो जैसी। नंबर स्क्रीन है, कॉल नंबर भी है, व्हाट्सएप भी है, मेरा भाई रब्ता करके खरीद सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।